तेज हवा का एक जोरदार झोंका पूरे पेड़ को हिला देता है। मेरे बच्चों, संभल कर बैठो, ये हवा तो बहुत खतरनाक लग रही। तभी टहनी जोर से चरमराती है और घोंसला डगमगा कर टूट जाता है। तिनके इधर उधर बिखर जाते हैं और कोमल किसी तरह अपने बच्चों को पंखों में समेटकर नीचे की एक टहनी पर जा गिरती है। माँ, हमारा घर टूट गया, अब हम कहाँ रहेंगे? माँ, बहुत ठंड लग रही है और भूख से पेट भी दुख रहा है, मुझसे अब सहा नहीं जाता। मेरे लाल, रो मत, माँ है ना तुम्हारे साथ। मैं अभी किसी से मदद मांगकर तुम्हारे लिए एक सुरक्षित ठिकाना और कुछ खाने को जरूर लाऊंगी। बच्चों को टहनी की ओट में छिपाकर कोमल भीगते हुए कालू कौवे के पेड़ की तरफ उड़ती है, जिसका घोंसला मोटी मजबूत टहनियों से बना है और तेज हवा में भी टस से मस नहीं हो रहा। कालू भाई, मेरा घोंसला टूट गया है और मेरे बच्चे भूखे ठंडे बाहर बैठे हैं। क्या तुम एक रात के लिए हमें अपने घर में जगह दे सकते हो? अरे कोमल बहन, ये घोंसला मैंने बड़ी मेहनत से मजबूत बनाया है, बस अपने परिवार के लिए। इसमें और किसी के लिए जगह नहीं है। सिर्फ थोड़ी देर के लिए कालू भाई, मेरे मासूम बच्चे बाहर ठंड में कांप रहे हैं। माफ करना, इस बारिश में हर कोई अपना ही सोचता है, कहीं और जाकर देखो। टूटा हुआ दिल लेकर कोमल भारी मन से वहाँ से उड़ जाती है। बारिश की बूंदें और उसकी आंखों के आंसू अब एक साथ बह रहे हैं। कोमल उम्मीद के साथ तोता, कबूतर और बुलबुल के घोंसलों की तरफ उड़ती है। पास पहुंचते ही वो देखती है कि पतली पतली टहनियों से बने उनके घोंसले तेज हवा में बुरी तरह डोल रहे हैं, मानो अभी गिर जाएंगे। कोमल बहन, देखो, हमारा अपना घर ही इस हवा में हिल रहा है। हम खुद डरे हुए हैं कि कहीं ये गिर न जाए। माफ करना कोमल, हम चाहकर भी कुछ नहीं कर पा रहे। हमारा घोंसला किसी भी पल टूट सकता है। कोई बात नहीं दोस्तों, तुम भी मुसीबत में हो, मैं समझती हूँ। ये कहकर कोमल फिर अंधेरे और बारिश में अकेली उड़ चलती है। पंख भीगकर भारी हो चुके हैं, हिम्मत जवाब देने लगी है। आखिरकार थक कर वो एक विशाल पुराने पेड़ की जड़ों के पास नीचे बैठ जाती है। आंखें बंद करके सिर्फ रो पाती है। अब कहाँ जाऊँ मैं? किसके पास मदद मांगूं? मेरे बच्चे भूखे ठंडे बैठे इंतजार कर रहे होंगे। तभी बादलों के बीच से एक बड़ी काली परछाई मंडराती दिखाई देती है। ये भूखी चील है जो शिकार की तलाश में मंडरा रही है। कोमल डर के मारे और सिकुड़कर पेड़ की जड़ों में दुबक जाती है। इस बारिश में कोई शिकार नजर नहीं आ रहा, पर मेरी नजरें हर कोने पर है। कोई बचकर नहीं जा सकता। कोमल सांस रोककर जड़ों में और दब जाती है। कुछ देर मंडराने के बाद कुछ न मिलने पर चील गुस्से में बड़बड़ाती हुई आगे उड़ जाती है और उसकी परछाई धीरे धीरे धुंधली होकर गायब हो जाती है। खतरा टलते ही वो विशाल पेड़ जिसकी जड़ों में कोमल छिपी थी, धीरे धीरे अपनी बूढ़ी आंखें खोलता है। ये कोई साधारण पेड़ नहीं, बल्कि सदियों पुराना जादुई पेड़ है जो जंगल के हर दुखी प्राणी की पुकार सुनता है। नन्ही कोमल, इतनी भीगी, थकी और उदास क्यों बैठी हो? अपना दुख मुझसे बेझिझक कह सकती हो। पेड़ भैया, आज की बारिश में मेरा घोंसला टूट गया। मेरे मासूम बच्चे भूखे ठंडे बैठे हैं और किसी ने भी मेरी मदद नहीं की। ना कालू भाई ने, ना ही तोता, कबूतर और बुलबुल कुछ कर पाए, क्योंकि उनके घर भी हवा में डोल रहे हैं। ऊपर से उस क्रूर चील का खौफ अलग सता रहा था। घबराओ मत बेटी, तुमने अकेले इतनी मुसीबतें सही, फिर भी हार नहीं मानी। यही तुम्हारी असली ताकत है। लो, आज मैं अपनी जादुई शक्ति से तुम्हारे लिए ऐसा घर बनाऊंगा जो दुनिया की सबसे तेज आंधी में भी नहीं टूटेगा। ये कहते ही जादुई पेड़ की टहनियाँ हवा में गोल गोल घूमने लगती हैं और एक तेज सुनहरी रोशनी चारों तरफ फैल जाती है। पलक झपकते ही उस रोशनी से चमकते हुए सफेद गुलाबी मोतियों का एक सुंदर और मजबूत घर बनकर तैयार हो जाता है, जो चांदनी की तरह जगमगा रहा है। ये तो मोतियों का घर है। पेड़ भैया, इतना सुंदर और चमकता हुआ घर तो मैंने कभी सपने में भी नहीं देखा था। ये मोतियों का घर सिर्फ देखने में सुंदर नहीं, बल्कि किसी भी तूफान, बारिश या खतरे से तुम्हारी और तुम्हारे बच्चों की हमेशा रक्षा करेगा। जाओ बेटी, अपने बच्चों को ले आओ। कोमल खुशी खुशी उड़कर अपने बच्चों को लेने जाती है और उन्हें साथ लेकर उस चमकते मोती के घर में वापस आती है। वाह माँ, ये घर तो मोतियों जैसा चमक रहा है। अब मुझे बिल्कुल डर नहीं लग रहा। माँ, तुमने हार नहीं मानी और हमारे लिए इतना सब कर दिया। तुम सच में सबसे अच्छी माँ हो। मेरे बच्चों, मुसीबत चाहे कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, हिम्मत
और सच्चा दिल रखने वाले की मदद कोई ना कोई जरूर करता है। आज हमें जादुई पेड़ ने बचाया। कुछ देर बाद बाहर फिर तेज हवा का एक जोरदार झोंका चलता है। दूर से चरमराने की आवाज आती है और तोता, कबूतर और बुलबुल के कमजोर घोंसले हवा के थपेड़ों से टूटकर बिखर जाते हैं। तीनों भीगते और घबराते हुए इधर उधर उड़ते हैं। तभी उन्हें दूर से मोती के घर की चमक दिखाई देती है। कोमल बहन, हमारा घोंसला भी इस आंधी में टूट गया। हम बहुत डरे हुए हैं। क्या हमें थोड़ी देर के लिए यहाँ जगह मिल सकती है? बाहर ठंड और बारिश दोनों बढ़ती जा रही हैं। हमारे पास अब कोई ठिकाना नहीं बचा। माफ करना कोमल, हम जानते हैं तुम पर पहले ही इतनी मुसीबत आई है, फिर भी हमें तुम्हारी याद आई। अरे माफी किस बात की? तुम मेरे सच्चे दोस्त हो। आओ अंदर आ जाओ। ये घर अब सिर्फ मेरा नहीं, हम सबका है। तीनों राहत की सांस लेते हुए मोती के चमकते घर में अंदर आ जाते हैं। कोमल उन्हें गर्म जगह पर बिठाती है और अपने बच्चों के पास कुछ ताजे दाने भी उनकी तरफ बढ़ा देती है। शुक्रिया कोमल बहन, तुमने आज सच में दिखा दिया कि दोस्ती किसे कहते हैं। हाँ, इतनी डरावनी रात में भी तुम्हारे इस घर में कितना अपनापन महसूस हो रहा है। अब ये बारिश भी उतनी डरावनी नहीं लग रही जब हम सब साथ हैं। वाह, अब तो हमारे घर में मेहमान भी आ गए। चाचा चाची, आप भी हमारे साथ बैठो। सब मिलकर हंसी खुशी बातें करने लगते हैं। बाहर बारिश गरजती रहती है, पर मोती के घर के अंदर हर तरफ गर्माहट और अपनापन फैला हुआ है। कुछ देर बाद तेज हवा का एक और झोंका जंगल से गुजरता है और इस बार कालू कौवे का मजबूत समझा जाने वाला घोंसला भी टूटकर गिर जाता है। कालू और उसकी पत्नी बिजली भीगते कांपते डरे सहमे उसी मोती के घर की तरफ भागते हैं। कोमल बहन, हमारा घर भी टूट गया। क्या हमें भी यहाँ जगह मिल सकती है? रुको कालू, जब कोमल बहन मुसीबत में थी तब तुमने दरवाजा तक नहीं खोला था। अब यहाँ जगह मांगने का क्या हक है तुम्हारा? तुम्हारा गुस्सा सही है तोता भाई, हमसे बहुत बड़ी गलती हुई थी। हम बहुत शर्मिंदा हैं। कोमल बहन, हमें माफ कर दो। उस दिन स्वार्थ में हमने तुम्हारे यो मासूम बच्चों की मदद नहीं की। आज वही गलती हमें याद आकर तड़पा रही है। कोमल कुछ पल चुप रहकर कालू और बिजली की सहमी हुई आंखों में झांकती है, फिर धीरे से मुस्कुरा देती है। तोता भाई, गुस्सा जायज है, पर मुसीबत में किसी का दरवाजा बंद करना मुझे नहीं आता। कालू भाई, बिजली भाभी, अंदर आ जाओ। गलती हर किसी से हो जाती है। जरूरी ये है कि दिल से माफी मांगी जाए, और तुमने वो कर दिखाया। शुक्रिया कोमल बहन, आज तुमने हमें सिखा दिया कि सच्चा दिल कैसा होता है। अब से हम भी वैसे ही पड़ोसी बनेंगे जैसे मुसीबत में तुमने हमें अपनाया। चलो कालू भाई, अंदर आ जाओ। कोमल बहन का दिल इतना बड़ा है कि उसमें हम सब के लिए जगह है। इस तरह मोती के उस चमकते घर में कोमल, उसके दोनों बच्चे तोता, कबूतर, बुलबुल और अब कालू व बिजली भी साथ बैठ जाते हैं। बाहर बारिश धीरे धीरे हल्की फुहार में बदल जाती है और अंदर सब मिलकर हंसी खुशी दाना खाते हैं। पुरानी शिकायतें भूलकर एक दूसरे को गले लगाते हैं। मोतियों की चमक और सबकी मुस्कुराहटें मिलकर घर को और भी जगमगा देती हैं। हाँ तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये बारिश, हिम्मत और अपनेपन की ये भावुक कहानी? इससे हमें यही सीख मिलती है कि मुसीबत चाहे कितनी भी बड़ी हो, अगर दिल में सच्चा प्रेम और माफ करने की भावना हो तो हर टूटा हुआ रिश्ता और हर अंधेरी रात भी मोतियों जैसी चमक उठती है। सुनो सुनो, जंगल के सभी पक्षियों, महाराज चील ने यह आदेश देकर भेजा है कि सभी पक्षी अपना अपना भोजन इकट्ठा कर ले, क्योंकि जंगल में लगातार बारिश होने वाली है। इसलिए बेहतर होगा कि आप सभी समय रहते अपना अपना भोजन जमा कर ले। ऐसा कहकर लाडो चिड़िया वहाँ से उड़ जाती है। कोमल चिड़िया, जो स्वभाव से बेहद समझदार और दयालु थी, अपने नन्हे और मासूम बच्चों मीना और बबलू के पास जाती है। वो समझ जाती है कि समय कम है और काम ज्यादा। मीना और बबलू, तुम दोनों घर पर ही रहना। मैं भोजन की तलाश में जा रही हूँ, क्योंकि जंगल में भारी बारिश आने वाली है। बारिश शुरू होने से पहले हमें भोजन इकट्ठा करना ही होगा। हाँ मम्मा, आप जल्दी से आ जाना, हमें अकेले बहुत डर लग रहा है। बच्चों को तसल्ली देकर कोमल चिड़िया भोजन की खोज में निकल जाती है। दूसरी तरफ उसके सच्चे और मददगार दोस्त तोता और कबूतर भी भोजन की तलाश में एक साथ निकलते हैं। चलो कबूतर भाई, जल्दी करें, ऐसा ना हो कि बारिश आ जाए और हम भोजन इकट्ठा ही ना कर पाए। ऐसा बोलकर वे दोनों दाने की खोज में निकल पड़ते हैं। दूसरी तरफ कोमल चिड़िया को भी कहीं कोई दाना नहीं मिल रहा था। काफी मशक्कत के बाद आखिरकार ये तीनों एक जगह इकट्ठे होते हैं।
बंटी और मिट्ठू भाई, दाना तो कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। अब हम क्या करें? बच्चे भूखे हैं। कोमल बहन, बस एक ही उपाय है। कालू कौवा और उसकी पत्नी बिजली के खेत में बहुत सारे केले के पेड़ हैं और उनमें ढेर सारे केले लगे हुए हैं। पर मुझे लगता है कि वे दोनों बहुत ही दुष्ट और लालची हैं। वे हमारी मदद कभी नहीं करेंगे। पर हमारे पास अब कोई और उपाय भी तो नहीं है। चलो एक बार जाकर उनसे विनती करते हैं। आखिर कोशिश करने में क्या हर्ज है। ऐसा कहते हुए वे तीनों कालू कौवे के खेत की तरफ उड़ चलते हैं। उधर लालची कालू कौवा और उसकी पत्नी बिजली हाथ में डंडा लिए अपने खेत की रखवाली कर रहे थे। कोमल उनके सामने हाथ जोड़कर बैठ जाती है। कालू भाई और बिजली भाभी, आपको तो पता ही है कि जंगल में भारी बारिश आने वाली है। हमें कहीं भी भोजन नहीं मिल रहा है। इसलिए यदि आप थोड़ा सा केला हम सभी को दे दें तो हमारे छोटे छोटे बच्चे भूखे मरने से बच जाएंगे। नहीं चिड़िया, हमारे पास कोई मुफ्त का माल नहीं है। अगर पैसे हैं तो केले ले लो, नहीं तो अपना रास्ता पकड़ो और वापस चली जाओ। कालू भाई, अभी हमें उधार दे दो। जैसे ही बारिश थमेगी और हमारे पास पैसे होंगे, हम लोग चुका देंगे। अरे ओ मोटी चूंच वाले तोते, यहाँ से भागते हो कि नहीं, या फिर ये डंडा तुम्हारी चूंच पर मारूं? चलो निकलो यहाँ से। अभी उनके बीच ये तीखी बातचीत हो ही रही थी कि आसमान में काले घने बादल छाने लगे और ठंडी हवाओं के साथ झमाझम बारिश होने लगी। चलो भाइयों, अब यहाँ रुकने का कोई फायदा नहीं। मेरे बच्चे घर पर अकेले डर रहे होंगे। यहाँ हमें भोजन भी नहीं मिला और कालू ने भी हमारी मदद नहीं की। मायूस होकर वे सभी अपने अपने घरों की तरफ लौट जाते हैं। रास्ते में उड़ते हुए कोमल चिड़िया को अचानक एक चमकीला पेन गिरा हुआ दिखाई देता है। वो हैरान होकर उस पेन के पास जाकर बैठ जाती है। मैं अपने बच्चों को क्या मुंह दिखाऊंगी? घर में दाना भी नहीं है और बाहर भी कुछ नहीं मिला। हाँ, मैं अपने बच्चों को बोलूंगी कि यह एक जादुई पेन है। इस तरह बहला फुसलाकर उन्हें सुला दूंगी और सुबह होते ही फिर से दाना खोजने निकल जाऊंगी। ऐसा सोचकर कोमल चिड़िया उस पेन को अपनी चोंच में दबाकर घर ले आती है। घर पहुंचते ही बच्चे उसे घेर लेते हैं। कहाँ है मेरा भोजन? अब मैं क्या खाऊंगी? मुझे बहुत ज्यादा भूख लगी है। मम्मा, मुझे भी भूख लगी है। और आप ये कैसा पेन हमारे लिए लाई हो? इस पेन का मैं क्या करूं? क्या सच में ये कोई जादुई पेन है? मेरे प्यारे बच्चों, ये कोई ऐसा वैसा पेन नहीं है। ये सचमुच का जादुई पेन ही है। तुम जो भी इस पेन से कागज पर बनाओगे वो तुरंत सच में तुम्हारे सामने आ जाएगा। वाह, क्या बात है मम्मा। लाओ, मैं इससे सेब बनाकर देखती हूँ। हाँ मम्मा, हम आम भी बनाएंगे और मजे से खाएंगे। बच्चों का उत्साह देखकर कोमल चिड़िया मन ही मन घबराने लगती है और ईश्वर को याद करने लगती है। हे भगवान, ये मैंने क्या बोल दिया? मेरा ये झूठ अब हम पर भारी पड़ सकता है। नहीं मेरे प्यारे बच्चों, ये जादुई पेन केवल रात के ठीक 12 बजे काम करता है। तब हम सब मिलकर अपनी पसंद के फल बनाएंगे और मजे से खाएंगे। अभी तुम आराम करो। लेकिन बच्चे नादान थे। वे अपनी मम्मा की बात नहीं मानते और चुपके से पेन लेकर एक सफेद कागज पर सेब का चित्र बनाने लगते हैं। कोमल चिड़िया डर के मारे आसमान की तरफ देखने लगती है। हे ईश्वर, हमारे बच्चों की लाज रखना। अगर ये पेन जादुई नहीं निकला तो बच्चों का भरोसा टूट जाएगा और वे भूखे ही सो जाएंगे। मेरी मदद करना भगवान। तभी अचानक कमरे में एक अजीब सी रोशनी चमकती है और कोमल के कानों में एक जादुई सरसराहट की आवाज आती है। वो मुड़कर देखती है तो उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। बच्चे पेन से जो भी फल बना रहे थे वे असली में हो रहे थे। वाह मम्मा, आप कितना कमाल का पेन लाई हो। हमें तो मजा ही आ गया। अब हमारी भूख मिट जाएगी। हाँ मेरे प्यारे बच्चों, ईश्वर ने हमारी पुकार सुन ली। अब पेट भरकर फल खा लो और सो जाओ। बहुत रात हो गई है। रात बीतती है और सुबह की नई किरण फूटती है। लेकिन इस सुबह का नजारा कालू कौवे के लिए किसी तबाही से कम नहीं था। रात की तेज आंधी और बारिश में कालू और बिजली के खेत के सारे केले के पेड़ उखड़कर गिर चुके थे। दोनों अपने बर्बाद खेत को देख देख कर सिर पकड़कर रो रहे थे। हमारी सारी मेहनत बर्बाद हो गई। हमारे सारे पेड़ गिर गए। अब हम क्या खाएंगे और क्या बेचेंगे? कालू, कुछ देर पहले जब कोमल और उसके दोस्त हमसे मदद मांगने आए थे तब हमने उन्हें दुत्कार दिया था। आज हमारी भी वैसी ही बदहाल स्थिति हो चुकी है। वे दोनों भूख से बेहाल होकर रो रहे थे।
उधर जंगल के बाकी पक्षी कोमल के घर के बाहर उस जादुई पेन की मदद से स्वादिष्ट फल बनाकर आपस में मिल बांटकर खा रहे थे। तभी कालू और बिजली वहाँ से गुजरते हैं और सबको फल खाते देख वहीं रुक जाते हैं। कोमल बहन, मुझे माफ कर दो। मैं लालच और घमंड में अंधा हो गया था। हमसे बहुत बड़ी भूल हुई। हाँ कोमल बहन, हमारे लालच की सजा हमें मिल गई है। हमारे सारे पेड़ नष्ट हो गए हैं और अब हम दोनों भूख से मर रहे हैं। कृपा करके हमें भी थोड़ा भोजन दे दो। अब आया ऊंट पहाड़ के नीचे। क्यों कालू और बिजली, कहाँ गया तुम्हारा वो घमंड और वो डंडा? जब हम भूखे थे तब तो तुम मार रहे थे। नहीं तोते भाई, किसी की मजबूरी और लाचारी का मजाक नहीं उड़ाते। कालू भाई और बिजली भाभी, कभी किसी की मजबूरी का फायदा नहीं उठाना चाहिए और ना ही किसी का मजाक उड़ाना चाहिए। वक्त और हालात कभी भी बदल सकते हैं। ये लीजिए फल और अपनी भूख मिटाइए। हमें माफ कर दो पक्षियों, हमसे बहुत बड़ी गलती हुई थी कि हमने मुसीबत में आपकी मदद नहीं की। लेकिन कोमल बहन, तुम्हारी दयालुता ने आज हमारी आंखें खोल दी हैं। कालू और बिजली सच्चे दिल से माफी मांगते हैं। कोमल की समझदारी और दयालुता देखकर सभी पक्षी उन्हें माफ कर देते हैं। उस दिन के बाद से कालू और बिजली का लालच हमेशा के लिए खत्म हो जाता है और जंगल के सभी पक्षी आपस में मिलजुल कर खुशी खुशी रहने लगते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी यह कहानी? अगर कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जंगल में लगातार 3 दिनों से तेज बारिश हो रही थी। आसमान में काले बादल छाए हुए थे। तेज हवाएं पेड़ों की डालियों को इधर उधर हिला रही थी। छोटे छोटे रास्ते पानी से भर चुके थे। ऐसे मौसम में ज्यादातर पक्षी अपने घरों में बैठे थे। कोमल चिड़िया अपने घर में बैठी थी। उसके साथ चंदू चिड़ा, मीना और बबलू भी बैठे हुए थे। बाहर बारिश की बूंदें घोंसले की छत पर पड़ रही थी। मम्मा, हमें नानी के घर जाना है। हाँ मम्मा, आपने पिछले हफ्ते वादा किया था। बेटा, मुझे अपना वादा याद है, लेकिन बाहर देखो कितनी तेज बारिश हो रही है। बारिश रुकते ही हम नानी के घर चलेंगे। नहीं मम्मा, आप हर बार यही कहती हो। नानी हमारा इंतजार कर रही होंगी। बेटा, इस मौसम में बाहर निकलना बहुत खतरनाक है। जंगल की नदी में बहुत तेज पानी बह रहा है। हमें कुछ नहीं होगा। पिताजी, प्लीज चलो ना नानी के घर। उसी समय पास वाले पेड़ से काऊ काऊ की आवाज आई। बिजली कौवी और उसका बेटा जुगनू वहां आ पहुंचे। अरे वाह, लगता है कोई नानी के घर जाने की तैयारी कर रहा है। मीना, बबलू, तुम अभी तक गए नहीं? मम्मा जाने नहीं दे रही। अगर मेरी नानी होती तो मैं तो कब का चला गया होता। देखा मम्मा? बच्चे बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। बचपन बार बार नहीं आता। बिजली, मेरे बच्चों को भड़काना बंद करो। मैं तो बस सच बोल रही हूँ। बिजली और जुगनू वहाँ से उड़ गए। अपने घर पहुँचते ही दोनों हंसने लगे। क्या बात है, बहुत खुश नजर आ रहे हो। कोमल चिड़िया के बच्चे नानी के घर जाने की जिद कर रहे हैं और बारिश की वजह से कोमल उन्हें जाने नहीं दे रही। अगर वे दोनों बच्चे घर से निकल गए तो जंगल में रास्ता भटक जाएंगे और फिर कोमल पूरे जंगल में रोती फिरेगी। तीनों जोर जोर से हंसने लगे। उधर कोमल अपने बच्चों को समझाने में लगी हुई थी। बेटा, समझने की कोशिश करो। अभी जाना सुरक्षित नहीं है। हमें अभी जाना है, अभी जाना है। जिद अच्छी बात नहीं होती। लेकिन दोनों बच्चे किसी की बात सुनने को तैयार नहीं थे। धीरे धीरे शाम हो गई। बारिश और तेज हो गई। आसमान में बिजली चमकने लगी। रात होते होते पूरा जंगल अंधेरे में डूब गया। कोमल, चंदू और दोनों बच्चे सो गए। लेकिन आधी रात को मीना की आंख खुल गई। उसने बाहर झांका। बारिश पहले से थोड़ी कम हो चुकी थी। मीना ने धीरे से बबलू को जगाया। बबलू, उठो। क्या हुआ? चलो नानी के घर चलते हैं। अभी? हाँ, सुबह होने से पहले पहुंच जाएंगे। लेकिन मम्मा कभी नहीं मानेंगी। ठीक है, चलो। दोनों धीरे धीरे घर से बाहर निकल आए। उन्हें पता नहीं था कि सामने वाले पेड़ पर जुगनू जाग रहा था। हा हा हा,
आखिर ये दोनों निकल ही गए। जुगनू तुरंत अपने घर की तरफ उड़ गया। मम्मा मम्मा, मीना और बबलू घर छोड़कर निकल गए। क्या सच में जुगनू? हाँ, वो दोनों छोड़कर चले गए। अब मजा आएगा। चलो दूर से इनके पीछे चलते हैं, देखते हैं इनके साथ क्या होता है। उधर मीना और बबलू बारिश में आगे बढ़ते जा रहे थे। जंगल का रास्ता कीचड़ से भरा हुआ था। चारों तरफ अंधेरा था। हवा की आवाज सुनकर बबलू थोड़ा डरने लगा। मीना, हमें वापस चलना चाहिए। डरपोक मत बनो, नानी का घर ज्यादा दूर नहीं है। तभी झाड़ियों के पीछे दो चमकती आंखें दिखाई दी। वो एक चालाक लोमड़ी थी। लोमड़ी कई दिनों से भूखी थी। उसने दोनों बच्चों को देखा तो उसके मुंह में पानी आ गया। वाह, आज तो किस्मत खुल गई। लोमड़ी धीरे धीरे उनके सामने पहुंची। अरे बच्चों, इतनी रात में कहाँ जा रहे हो? हम अपनी नानी के घर जा रहे हैं, लेकिन हमें रास्ता ठीक से नहीं पता। लोमड़ी मन ही मन मुस्कुराई। अरे मैं तो तुम्हारी नानी को बहुत अच्छी तरह जानती हूँ। सच? बिल्कुल सच। तो हमें रास्ता बता दो। तुम लोग गलत दिशा में जा रहे हो। क्या? हाँ, नानी का घर तो काली पहाड़ी के पीछे है। असल में लोमड़ी झूठ बोल रही थी। वो दोनों बच्चों को जंगल के सबसे खतरनाक हिस्से में भेजना चाहती थी। दूर एक पेड़ पर बैठे बादल, बिजली और जुगनू ये सब देख रहे थे। लोमड़ी तो इन्हें बेवकूफ बना रही है। अच्छा ही है। जितनी मुसीबत में पड़ेंगे उतना मजा आएगा। उधर मीना और बबलू लोमड़ी की बातों पर विश्वास कर चुके थे। धन्यवाद लोमड़ी मौसी। दोनों बच्चे काली पहाड़ी की तरफ बढ़ने लगे। लोमड़ी पीछे खड़ी हंस रही थी। जाओ जाओ, अब असली मुसीबत तुम्हारा इंतजार कर रही है। और दोनों बच्चों को बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि आगे उनके साथ क्या होने वाला था। उधर मीना और बबलू काली पहाड़ी की तरफ बढ़ते जा रहे थे। बारिश फिर से तेज होने लगी थी। ठंडी हवाएं चल रही थी और दोनों बच्चे पूरी तरह भीग चुके थे। मीना, मुझे डर लग रहा है। बस थोड़ा और चलो, नानी का घर पास ही होगा। दोनों आगे बढ़ते रहे। तभी उनके सामने एक बड़ा सा दलदल दिखाई दिया। दलदल का पानी काला और गंदा था। बारिश की वजह से वो और भी खतरनाक हो चुका था। मीना, ये कैसी जगह है? शायद हमें इसे पार करना होगा। उधर लोमड़ी दूर एक झाड़ी के पीछे छुपी हुई थी। बहुत अच्छे, अब ये दोनों कहीं नहीं जा पाएंगे। इसी बीच सुबह हो गई। कोमल चिड़िया की आंख खुली। उसने देखा कि मीना और बबलू घर में नहीं हैं। चंदू जी, जल्दी उठिए। क्या हुआ? ऐसे क्यों चिल्ला रही हो सुबह सुबह? बच्चे घर में नहीं हैं। चंदू तुरंत घबरा गया। दोनों ने पूरा घर छान मारा, लेकिन बच्चे कहीं नहीं मिले। हे भगवान, मेरे बच्चे कहाँ चले गए? जरूर ये दोनों नानी के घर जाने के लिए निकल गए हैं। कोमल की आंखों में आंसू आ गए। मैंने इन्हें कितना समझाया था। तभी बंटी कबूतर वहां पहुंचा। मीना और बबलू गायब हैं। कुछ ही देर में बबली कबूतरी, चीकू तोता और चिंकी तोती भी वहां आ गए। सभी पक्षी अलग अलग दिशाओं में बच्चों को खोजने निकल पड़े। उधर बादल कौआ, बिजली कौवी और जुगनू दूर से ये सब देख रहे थे। देखो मम्मा, कोमल रो रही है। यही तो मैं देखना चाहती थी। तीनों उड़कर कोमल के पास पहुँचे। चलो इनकी खोज को और मुश्किल बनाते हैं। कोमल, क्या हुआ? मेरे बच्चे गायब हैं। मैंने अभी थोड़ी देर पहले उन्हें पूर्व वाले जंगल में जाते देखा था। असल में बादल झूठ बोल रहा था। सच? हाँ, बिल्कुल सच। जल्दी जाओ, शायद अभी भी मिल जाएं। कोमल और चंदू तुरंत पूर्व वाले जंगल की तरफ उड़ गए। जैसे ही वे दूर गए, कौवा परिवार हंसने लगा। लेकिन बच्चे तो काली पहाड़ी की तरफ गए थे। इसलिए तो मैंने झूठ बोला। उधर मीना और बबलू दलदल के किनारे खड़े थे। बारिश लगातार हो रही थी। मुझे ये जगह अच्छी नहीं लग रही। शायद लोमड़ी मौसी ने सही रास्ता नहीं बताया होगा। तभी बबलू का पैर फिसल गया। बबलू सीधे दलदल में जा गिरा। बबलू! बबलू जितना निकलने की कोशिश करता,
उतना ही अंदर धंसता जा रहा था। दीदी मुझे बचाओ। घबराओ मत, मैं कुछ करती हूँ। मीना इधर उधर मदद के लिए देखने लगी, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। उसी समय झाड़ियों के पीछे छुपी लोमड़ी मुस्कुरा रही थी। अब सही समय आ गया है। लोमड़ी धीरे धीरे उनकी तरफ बढ़ने लगी। दीदी वो लोमड़ी फिर से आ गई। लोमड़ी मौसी, जल्दी हमारे भाई को बचाइए। जरूर बचाऊंगी। लोमड़ी की आंखों में भूख साफ दिखाई दे रही थी। पहले तुम्हारे भाई को निकालती हूँ, फिर तुम दोनों को अपने घर ले जाऊंगी। मीना को उसकी बातों पर शक नहीं हुआ, लेकिन बबलू डर गया। दीदी मुझे ये अच्छी नहीं लग रही। लोमड़ी और पास आने लगी। तभी अचानक ऊपर आसमान से एक आवाज आई। मीना, बबलू। मीना ने ऊपर देखा। चीकू तोता उनके ऊपर उड़ रहा था। तोते भैया हमें बचा लो। लोमड़ी घबरा गई। ये मोटी चोंच वाला यहाँ कैसे पहुँच गया? चीकू ने तुरंत नीचे देखा। उसे सारी बात समझ आ गई। लोमड़ी, बच्चों से दूर हट जाओ। ये मेरा मामला है, तुम बीच में मत पड़ो। मैं अभी सबको बुलाकर लाता हूँ। ये सुनते ही लोमड़ी परेशान हो गई। अगर सारे पक्षी आ गए तो उसका शिकार हाथ से निकल जाएगा। नहीं, इससे पहले मुझे कुछ करना होगा। उधर चीकू तेजी से वापस उड़ पड़ा। वो कोमल और बाकी दोस्तों को बुलाने जा रहा था, और इधर लोमड़ी धीरे धीरे मीना और बबलू के और करीब आती जा रही थी। दोनों बच्चे बुरी तरह डर चुके थे। उन्हें अब समझ आ गया था कि उन्होंने घर से निकलकर बहुत बड़ी गलती कर दी है, लेकिन असली खतरा अभी बाकी था। उधर चीकू तोता पूरी ताकत से उड़ता हुआ कोमल चिड़िया को खोज रहा था। कुछ देर बाद उसे कोमल, चंदू, बंटी और चिंकी दिखाई दे गए। कोमल बहन, जल्दी चलो। क्या हुआ? बच्चों का पता चल गया? हाँ, मीना और बबलू काली पहाड़ी के पास हैं। क्या वे ठीक हैं? नहीं, बबलू दलदल में फंसा हुआ है और एक लोमड़ी उन दोनों के आसपास घूम रही है। ये सुनते ही कोमल के पैरों तले जमीन खिसक गई। हे भगवान, मेरे बच्चों की रक्षा करना। सभी पक्षी तेजी से काली पहाड़ी की तरफ उड़ने लगे। उधर दलदल के पास लोमड़ी धीरे धीरे मीना की तरफ बढ़ रही थी। बच्चों, तुम दोनों बहुत थक गए हो। मेरे घर चलो, मैं तुम्हें गर्म खाना दूंगी। अरे, मुझ पर भरोसा करो। दीदी, ये झूठ बोल रही है। लोमड़ी का धैर्य अब खत्म हो रहा था। लोमड़ी ने अचानक मीना की तरफ छलांग लगा दी। बचाओ मम्मा। मीना डरकर पीछे हट गई। उसी समय ऊपर से एक पत्थर आकर लोमड़ी के सिर पर लगा। लोमड़ी ने ऊपर देखा। बंटी कबूतर और बबली कबूतरी वहां पहुंच चुके थे। बच्चों से दूर हट जाओ, नहीं तो अच्छा नहीं होगा। लोमड़ी गुस्से से दांत दिखाने लगी। तुम सब मेरा शिकार छीनना चाहते हो? तभी दूसरी तरफ से चिंकी तोती भी आ गई। जब तक हम हैं, तुम इन बच्चों का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। लोमड़ी समझ गई कि अब मामला मुश्किल हो रहा है, लेकिन तभी उसे एक और मौका दिखाई दिया। दलदल में फंसा बबलू अब पहले से ज्यादा अंदर धंस चुका था। मम्मा, मम्मा! उसकी आवाज सुनकर कोमल की आंखों से आंसू निकल पड़े। बबलू बेटा, घबराना मत, मम्मा आ गई है। कुछ ही क्षण बाद कोमल, चंदू और चीकू भी वहां पहुंच गए। मम्मा! मीना दौड़कर अपनी माँ से लिपट गई। बेटी, तुम ठीक तो हो? मम्मा, हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई। लेकिन अभी बबलू को बचाना सबसे जरूरी था। दलदल लगातार उसे नीचे खींच रहा था। हमें जल्दी कुछ करना होगा। उधर बेल लटक रही है। मैं उसे लेकर आता हूँ। बंटी और चीकू मिलकर एक लंबी बेल खींच लाए। बबलू, इस बेल को पकड़ो। बबलू ने पूरी ताकत लगाकर बेल पकड़ ली। मैं पकड़ चुका हूँ। अब जोर लगाओ। सभी पक्षी मिलकर बेल खींचने लगे। धीरे धीरे बबलू दलदल से बाहर आने लगा। लोमड़ी ये सब देखकर गुस्से से कांप रही थी। नहीं, मेरा शिकार नहीं बचना चाहिए। लोमड़ी फिर से बच्चों की तरफ दौड़ी, लेकिन इस बार कोमल चिड़िया उसके सामने खड़ी हो गई। मेरे बच्चों की तरफ एक कदम भी मत बढ़ाना, पहले मुझे पार करना होगा। लोमड़ी ने हमला करने की कोशिश की। उसी समय बंटी, चीकू, चिंकी और बबली
सब लोमड़ी के ऊपर टूट पड़े। कोई उसके सिर पर चोंच मार रहा था, कोई उसके पंख खींच रहा था, कोई उसकी पूंछ पर हमला कर रहा था। छोड़ो मुझे! लोमड़ी दर्द से चीखने लगी। आखिरकार वो डरकर जंगल की तरफ भाग गई। आज तो बच गए, लेकिन मैं तुम्हें फिर देख लूंगी। कुछ देर बाद बबलू पूरी तरह दलदल से बाहर निकल आया। जैसे ही वो बाहर आया, कोमल ने उसे अपनी छाती से लगा लिया। मेरे बच्चे। मम्मा, हमें माफ कर दो। बेटा, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो? अब हम कभी आपकी बात नहीं टालेंगे। मम्मा, गलती मेरी थी, मैं ही बबलू को लेकर आई थी। बच्चों, माता पिता तुम्हारे दुश्मन नहीं होते, वे हमेशा तुम्हारी भलाई चाहते हैं। दोनों बच्चों ने सिर झुका लिया। उधर एक पेड़ के पीछे बादल कौआ, बिजली कौवी और जुगनू ये सब देख रहे थे। मम्मा, बच्चे तो बच गए। हाँ, किस्मत अच्छी थी उनकी। चलो यहाँ से, आज हमारा प्लान काम नहीं आया। तीनों चुपचाप वहाँ से उड़ गए। उधर बारिश भी धीरे धीरे रुकने लगी थी। बादलों के बीच से सूरज की किरणें निकलने लगी थी। अब तो मौसम भी साफ हो रहा है। हाँ, लगता है खतरा टल गया। मम्मा, क्या अब हम नानी के घर जा सकते हैं? ये सुनकर सभी हंस पड़े। अभी नहीं, पहले घर चलो, आराम करो। सभी खुशी खुशी अपने घर की तरफ लौटने लगे, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि अगले दिन नानी के घर से एक ऐसी खबर आने वाली थी जो पूरे जंगल को हैरान कर देगी। कुछ घाव समय के साथ साथ भर जाते हैं, लेकिन माँ से बिछड़ने का दुख वो है जो आत्मा को खा जाता है। कोमल चिड़िया की जिंदगी इसी समय रुक गई थी जब इसकी माँ इसे अकेला छोड़कर चली गई। आकाश चिड़ा जो अपनी बेटी की उदासी बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था, एक ऐसे फैसले की तरफ बढ़ रहा था जो इसका घर बसा देता या सब कुछ राख कर देता। कोमल बेटी, कब तक ऐसे अकेली बैठी रहोगी? तुम्हें एक माँ के प्यार की जरूरत है और मुझे एक सहारे की। कल बिजली कभी आ रही है, वो तुम्हारी नई माँ होगी। बाबा, क्या वो मुझे मेरी सगी माँ जैसा प्यार देगी? हाँ बेटा, वो तुमसे बहुत प्यार करेगी। उसकी भी एक बेटी है, वो तुम्हारे जितनी है। तुम दोनों मिलकर खुश रहना। अगली सुबह सूरज की पहली किरण के साथ बिजली कभी अपनी बेटी पिंकी को लेकर वहां पहुंच जाती है। बिजली कभी पूरे जंगल में अपनी लालच की वजह से मशहूर थी। इसे पता था कि आकाश एक भोला भाला मेहनती चिड़ा है जिसने अपनी मेहनत से ढेर सारा सोना और अनाज जमा कर रखा है। वो ममता का निकाब पहनकर इस घर को लूटने आई थी। आकाश जी, देखो मैं कोमल के लिए क्या लाई हूँ। आज से ये घर मेरा है और कोमल मेरी बेटी है। मेरी पिंकी और ये कोमल दोनों मिलकर खेलेंगी। मुझे तुम्हारी कसम, मैं तुम्हारी बेटी की आंखों में एक भी आंसू नहीं आने दूंगी। पास बैठा मिठू तोता बिजली को देखकर बोलता है, आकाश भैया, कभी और चिड़े का जोड़ नहीं बनता। पानी और आग का रिश्ता मत जोड़ो, पछताओगे। अरे तोते जी, अपनी अकल अपने पास रखो। मैं यहाँ प्यार बांटने आई हूँ, तुम्हारी बातें सुनने नहीं। फिर आकाश चिड़ा बिजली का भी उसकी बेटी पिंकी को लेकर अपने घर के अंदर चला जाता है। शादी के कुछ दिन बीतते ही घर का नक्शा बदल जाता है। शेर की खाल पहन लेने से गिद्दड़ शेर नहीं बन जाता। जैसे ही आकाश चिड़ा दाना लेने दूर जाता है तो बिजली का भी मलका बन जाती है। कोमल जो शहजादियों की तरह रहती थी, अब अपने ही घर में एक नौकरानी बन चुकी थी। कोमल चिड़िया अपने घोंसले में सोई हुई थी। तभी बिजली का भी आकर चिड़िया को लात मारती है और उठाती है। ओए महारानी, उठ जा, जाकर नदी से ठंडा पानी ला और मेरी बेटी पिंकी के परों को साफ कर। और हाँ, खबरदार, अगर आकाश को कुछ बताया तो तेरी जुबान काट दूंगी। देखो माँ, ये काली चिड़िया कितनी गंदी लग रही है। इसे कहो मेरे लिए शहद भी ढूंढ कर लाए, मुझे भूख लगी है। कोमल चिड़िया चुपचाप वहाँ से चली जाती है। वो नदी के किनारे बैठकर रोने लगती है। तभी बुलबुल कबूतर वहाँ आते हैं। कोमल, ये तुम्हारी कैसी हालत हो गई है? तुम्हारी आंखें भी सूजी हुई हैं।
और शरीर पर भी बहुत घाव है। क्या तुम्हें बिजली ने मारा है? हाँ चिड़िया, सच बताओ, बुलबुल सब ठीक कह रही है। हमें तुम्हारी हालत देखकर सब मालूम हो रहा है। हम सब ये बातें आकाश को बताते हैं। ये कभी तो हमारे जंगल के सुकून को बर्बाद कर रही है। नहीं दोस्तों, अगर पापा को पता चला तो वो टूट जाएंगे। वो बिजली पर बहुत भरोसा करते हैं। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। आकाश की तबीयत भी खराब हो जाती है और वो घोंसले में लेट जाता है। मैं सब सह लूंगी, बस पापा खुश रहे। पिंकी, आकाश ने अपना सारा सोना अपनी बेटी कोमल को दे रखा है। जब तक ये कोमल जिंदा है, आकाश वो सोना मेरे नाम नहीं करेगा। कल सुबह हम इसे अंधी खाई में भेजेंगे। वहाँ एक पुराना दुश्मन सांप रहता है, वो इसका काम तमाम कर देगा। हाँ माँ, फिर तो सोना भी हमारा होगा और आकाश चिड़ा भी आपका गुलाम होगा। चीकू तोता जो खिड़की से गुजर रहा था, वो उन दोनों की बातें सुन लेता है। सालिमो, मुझे तो पहले ही तुम पर शक था। तुम्हारा अंजाम बहुत करीब है। तोता भागता हुआ कबूतर और बुलबुल के पास जाता है और उन्हें सारी बात बताता है। तोते, अंधी खाई एक ऐसी जगह है जहाँ सूरज की रोशनी पहुँचते हुए भी डरती है। हाँ, झाड़ियाँ इतनी घनी है कि रास्ता नजर नहीं आता। अगर चिड़िया वहाँ चली गई तो उसका वापिस आना बहुत मुश्किल है। अब हम सबको ही कुछ करना होगा। देख कोमल, अगर तू अपने पिता की जान बचाना चाहती है तो तुझे अंधी खाई में जाना ही होगा। जरा देख तो अपने पिता की हालत। उल्लू वैद ने मुझे बताया है कि वहाँ एक नीला फूल है। अगर तू उस काली खाई से वो नीला फूल ले आई तो तेरे बीमार बाप का इलाज हो सकता है। कोमल चिड़िया अपने पिता की जान बचाने के लिए कुछ भी कर सकती थी। वो कुछ भी सोचे बिना वहाँ से उड़ जाती है। अंधी खाई में मौत के साए मंडला रहे थे। कोमल जैसे ही एक झाड़ी के पास पहुँचती है तो इसे दो चमकती हुई आंखें नजर आती हैं, जो अंधेरे में किसी भूखे शिकारी की तरह इसे घूर रही थीं। वो एक बहुत बड़ा काला सांप था, जिसे बिजली कपी ने पहले ही अंडे और सोने का लालच देकर वहाँ बुलवाया था। अरे, ये नीला फूल कहाँ है? बाबा के पास समय बहुत कम है, मुझे जल्दी करनी होगी। नन्ही चिड़िया, तुझे फूल नहीं बल्कि अपनी जिंदगी की आखिरी सांसें मिलने वाली है। बिजली ने ठीक कहा था, इस चिड़िया का मांस बहुत नरम होगा। एक झाड़ियों के पीछे छुपी बिजली कपी और उसकी पिंकी ये सब तमाशा देखने के लिए आई हुई थी। देखा पिंकी, अब ये मर जाएगी और फिर सारा खजाना हमारा होगा। जैसे ही काला नाग चिड़िया पर हमला करने लगता है तो आसमान से एक तेज चीख सुनाई देती है। चीकू तोता, कबूतर और बुलबुल वहाँ आ जाते हैं। तोते के पंखों में एक जलती हुई मशाल थी। तोता मशाल सांप के आगे फेंक देता है। सांप आग से डरकर पीछे भाग जाता है और एक झाड़ियों में घुस जाता है। बिजली और पिंकी के पीछे आकाश भी आ जाता है। उसे तोते ने सारी बात बता दी थी। वो उन दोनों को पकड़कर सभी पक्षियों के सामने लाता है। बिजली, ये है तुम्हारी सच्ची ममता। तुम मेरी बेटी को इस जहरीले नाग के सामने फेंककर तमाशा देख रही हो। बिजली कभी झूठे आंसू बहाने का नाटक करती है। नहीं नहीं आकाश, ये तोता और कबूतर आपको भड़का रहे हैं। मैं तो यहाँ कोमल को बचाने के लिए इस सांप से लड़ रही थी। तोता गुस्से में आकर कहता है, चुप कर जाओ काली कपी, मैंने तुम्हारी सारी साजिश अपने कानों से सुनी थी। तुमने सोना हासिल करने के लिए इस मासूम चिड़िया की जिंदगी का सौदा किया। बिजली, मैंने तुम पर भरोसा किया, लेकिन तुम मेरे भरोसे के लायक नहीं निकली। अपनी बेटी को लेकर ये जंगल छोड़कर चली जाओ। उसके बाद मेरे घर में तुम्हारी कोई जगह नहीं। ऐसा कहते हुए वो सभी पक्षी वहाँ से चले जाते हैं। बिजली और पिंकी वहाँ अकेली थी। सांप जो भूखा था वो बिजली की तरफ आता है और वो बिजली को दबोच लेता है। पिंकी अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से भाग जाती है। सच सांप, मुझे मत खाओ, मैं तो तुम्हारी दोस्त हूँ ना। मुझे भूख लगी है, क्या दोस्त और क्या दुश्मन। अब तू पपी मेरे पेट की भूख मिटाएगी। ऐसा कहते हुए सांप बिजली कपी को मारकर खा जाता है। बिजली ने कोमल के लिए जो खड्डा खोदा था, अब वो खुद उसमें गिर गई थी।
बेटी, मुझे माफ कर दे। मैंने तुझे माँ देने के चक्कर में तेरा जीना हराम कर दिया था। मुझे क्या मालूम था कि वो कभी तुम्हारे साथ इतना बुरा व्यवहार करेगी। बाबा, आप ठीक हो जाएं, मेरे लिए यही बहुत बड़ा खजाना है। दोस्तों, याद रखें, रिश्ते कागज के टुकड़ों या सोने के सिक्कों से नहीं बनते। धोखा और फरेब की अमारत एक न एक दिन गिर जाती है। सच्ची ममता वो नहीं जो जन्म दे, बल्कि वो है जो हिफाजत करे। कोमल के सब्र और इसके दोस्तों की वफादारी ने साबित कर दिया कि नेकी का रास्ता कठिन जरूर है, लेकिन मंजिल हमेशा सुंदर होती है।